फिनलैंड के घने जंगलों में एक ऐसी कहानी छुपी है जिस पर यकीन करना आसान नहीं। कहते हैं जैसे ही रात गहराती है, धुंध के भीतर से सफेद भूत या कुत्तों का झुंड उभरने लगता है। ये दौड़ते नहीं, तैरते हुए लगते हैं, मानो हवा में ही बने हों, पर जीवित। जब भी कोई भेड़ रास्ता भटक जाती है, ये अंधेरे में उसकी हल्की सी आहट तक सुन लेते हैं और फिर चुपचाप उसके चारों ओर घेरा बनाकर उसे वापस रास्ते तक छोड़ आते हैं। लोग कहते हैं उनकी आंखों में एक अजीब सी चमक होती है, जैसे वो इंसानों की दुनिया से नहीं, कहीं और से आए हों। काम पूरा होते ही वो उतनी ही खामोशी से धुंध में गायब हो जाते हैं। चरवाहों का दावा है आज भी कभी कभी ये आत्माएं दिख जाती हैं, बस एक पल के लिए। सवाल है, अगर आप देखें तो क्या पहचान पाएंगे?